भारतीय रेल एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। यहाँ रेलवे स्टेशनों की संख्या लगभग 8000 है। ये सारी बातें तो शायद आप जानते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं आखिर रेलवे स्टेशन के बोर्ड पर समुद्र तल की ऊंचाई में क्यों लिखा होता है? स्टेशन बड़ा हो या छोटा, हर जगह आपको एक पीले रंग का बोर्ड दिखाई देगा जिस पर शहर का नाम हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू में लिखा दिया जाता है और स्टेशन के नाम के ठीक नीचे कुछ और लिखा रहता है। अगर आप ध्यान दिया होगा तो आपको दिखाऊंगा कि इस बोर्ड पर स्टेशन की समुद्र तल से ऊंचाई भी उल्लेख होता है। जैसे कि दुनिया गोल है और इसमें समान ऊंचाई नापने के लिए वैज्ञानिकों को किसी एक बिंदु की जरूरत थी जो एक समान दिखे। लिहाजा इस मामले में समुद्र सबसे बेहतर विकल्प है क्योंकि समुद्र का पानी एक समान होता है। इसलिए लिखा जाता है कि समुद्र तल की ऊंचाई पर। आप सोच रहे होंगे कि आखिर रेलवे स्टेशन पर ऐसा क्यों लिखा जाता है, क्या है? आपको बता दें कि रेलवे स्टेशन पर समुद्र तल की ऊंचाई लिखने से यात्रियों को कोई फायदा नहीं होता। इसका फायदा ट्रेन के ड्राइवर को होता है। मान लीजिए कि एक ट्रेन 100 मीटर समुद्र तल की ऊंचाई से 200 मीटर समुद्र तल की ऊंचाई पर जा रही है, तो ड्राइवर आसानी से यह निर्णय ले सकता है कि 100 मीटर अधिक चढ़ाई चढ़ने के लिए उसे इंजन कितना पावर देना। अगर मान लीजिए कि ट्रेन के नीचे और जाएंगी तो नीचे जाते वक्त ड्राइवर को कितना ब्रेक लगाना पड़ेगा और ये कितनी स्पीड बनाए रखने की ज़रूरत पड़ेगी, ये सब जानने के लिए स्टेशनों पर समुद्र तल की ऊंचाई लिखी जाती है। PM News 24 की रिपोर्ट।